क्या कभी आपने सोचा है कि आपको छींक क्यों आती है? हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर 15th इनक्रेडिबल क्लिप। जब डस्ट, स्मोक या फिर कोई इरिटेंट हमारी नाक में चला जाता है तो हमारा ब्रेन अलर्ट हो जाता है। ब्रेन लंग्स और चेस्ट मसल को सिग्नल भेजता है, फिर एकदम तेजी से हमारे लंग्स से हवा हमारे मुंह और नाक की ओर से बाहर निकलती है। इसी प्रोसेस को छींक आना या फिर स्नीज कहते हैं। छींक का मेन पर्पस होता है हमारे नाक में जो अनवांटेड पार्टिकल्स होते हैं या फिर कोई इरिटेंट रहता है उसे बाहर निकालना। और एक छींक की स्पीड लगभग 160 किलोमीटर पर आवर की हो सकती है। तो अगली बार जब भी छींक आए तो समझ जाना तुम्हारी बॉडी तुम्हारी नाक को साफ कर रही है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।